अबे ये क्या हो रहा है? ये लोग चुप्पी ले रहा है। अरे हेलीकॉप्टर ये देखो जो आ रहा है, अब इसमें वो भी आएगा अभी तो जिससे कूदते हैं एक और आ रहा आखिरी में। उससे तो कूदेंगे तो उसके पीछे आएगा तो उसमें लटक के जाएंगे। ये बात है। अबे बहुत नीचे है ना। ये दोनों ऐसे ही जाएंगे, उसके बाद उससे कूदते हैं वो वाले है ना। हाँ क्योंकि वो हर जगह जा नहीं पाएगा ना। यही उतार देंगे ना। खाना वाना इसलिए लोग जाएंगे ना, जो वैसी जगह पे कहीं रहते हैं। ये देखिए। ये एक और आ रहा है इधर। एक और आ रहा है, बड़ा वाला। एक और उसके पीछे आ रहा है। अंग्रेज अपना काम लड़ाई कर रहा है। इसके पीछे जो आ रहा है उसमें लटक के जाएंगे। भैया आपका रेडी आता है। नदी आ गई पूरी। 10 हेलीकॉप्टर आ जाते पूरा फोन आ गया।